हेलो गाइस नमस्कार। आज सकाल सकाल उठी मो चलती एग्जाम दवापाई एंड इटा एग्जाम सरला पर टाइम जोटा कि मत कंट्री साइड रो एनवायरनमेंट बहुत ही बेसी कैप्टिवेटिंग लगेगा तो मुझे भाविली निश्चय रिकॉर्डिंग करते एंड एग्जाम तो थिला मॉर्निंग 9 रू तो एग्जाम फुल डे ही थिला एंड इट वाज अराउंड 4:30 मुझे तड़के रिटर्न होते and this was just before the sunset time and the sun and the sky was just beautiful तो मुझे बहुत ही अट्रैक्टिव लगला तो मैं भाविली रिकॉर्ड करदेवी एंड बाटरे गला बेले पड़े सुदर्शन दारूपीठ दारू माने जो काठरे 2015 रे सुदर्शन मूर्ति निर्माण होता जोटा कि नीम काठ थिला सेटा एटी आइडेंटिफाई होता एंड होप यू लाइक दिस वीडियो थैंक्स फॉर वाचिंग टाटा बाय बाय।